आपने कई रहस्यमय मंदिर के बारे में सुना होगा, मगर मैं आज आपको एक ऐसे रहस्यमय मंदिर के बारे में बताने जा रहा हूँ, जहाँ देवियों की आपस में बात करने की आवाज़ आती है। बिहार के बक्सर में तकरीबन 400 साल पहले माँ त्रिपुर सुंदरी मंदिर का निर्माण हुआ था। इसकी स्थापना के बारे में जिक्र मिलता है कि भवानी मिश्र नाम के एक तांत्रिक ने ही इसकी स्थापना की थी। इस मंदिर में प्रवेश करते ही आपको एक अलग तरह की शक्ति का आभास हो जाएगा, लेकिन मध्य रात्रि में मंदिर परिसर में आवाज़ें आनी शुरू हो जाती हैं। कहा जाता है कि यह आवाज़ें देवी माँ की प्रतिमा के आसपास में बात करने से आती हैं। आसपास के लोगों को भी यह आवाज़ें साफ साफ सुनाई देती हैं। मंदिर से आने वाली आवाज़ों पर कई पुरातत्व वैज्ञानिकों ने अध्ययन किया, लेकिन परिणाम में निराशा ही हाथ आई। फिलहाल पुरातत्व वैज्ञानिकों ने भी यह मान लिया है कि कुछ तो है जो मंदिर में आवाज़ें आती हैं। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके